यूट्यूब क्या हाल है सब दोस्तों का। ठीक है दोस्तों, कहते हैं ओल्ड इज़ गोल्ड, ये कहावत तो सुनी हुई है, लेकिन आज आपको बताने लगा हूँ कि ये देखें, हमारे पास ये बहुत पुराना स्क्रैप में मोबाइल पड़ा हुआ था और आज ये कस्टमर आया, उसके पास ये मोबाइल था नोकिया 1110i और इसकी चार्जिंग पिन टूट गई है। ये मिलना तो मुश्किल है, बहुत मुश्किल से, लेकिन हमारे पास तो मोबाइल पड़े हुए थे उसका भी बिल्कुल सेम है और आज मैं इसको चेंज करने का बताता हूँ। इसको मैंने नाम दिया है iPhone 10 और मुझे वैसे ही हंसी आ रही है। और देखें, इस कस्टमर ने हमें बोला है जितने भी पैसे लगते हैं आप लगा के मुझे मेरा मोबाइल रिपेयर करके दे दें। तो देख लें, हम इसकी रिपेयरिंग का उसको बोला कि हमारे पास तो नहीं, लेकिन देखेंगे। लेकिन ये वैसे तो चेकिंग है, हम 10 यूरो लेते हैं, लेकिन उसे हमने बोला कि ये मोबाइल की वैल्यू नहीं है इतने की, इसलिए हमने उसे बोला सही अगर हमें मिल गया तो हम तुमसे रिपेयरिंग के 10 यूरो ले लेंगे, इसलिए। और मैं अब आपको दिखाता हूँ। अच्छा जी, इसको ओपन करते हैं। अब दोनों मोबाइलों को खोलते हैं। अच्छा जी, इसको मैंने तो पहले ही खोल लिया हुआ है, इसलिए इसको अलग करके साइड पे कर लूँ। और ये इसकी पिन है, इसलिए कोई भी चीज़ रिपेयरिंग वाला कोई भी चीज़ अपनी ना फेंके। वो कभी भी आपको नहीं पता कि कस्टमर किस तरह का आपके पास आ जाए, कौन सी चीज़, इसलिए आप कोई भी चीज़ फालतू नहीं समझें किसी किस्म की भी। ये इसका माइक है, ये भी फालतू नहीं है, ये भी समझ लें 10 यूरो में सेल हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके अलावा कुछ नहीं। अब इसको खोलता हूँ, इसके भी 6 नेल लगे हुए हैं, 6 नेल खोलेंगे। इस तरह अब 6 नेल खोल लें इसके। ये खोल लिया मैंने इसको और ये इसकी ये पिन है, इसको मैं निकाल के इसकी जगह ये वाली रख दूँगा और मोबाइल दोबारा पैक कर दूँगा। जब ये नए मोबाइल आए थे तब ये कोई भी पिन टूट जाए तो रिपेयरिंग बहुत एक्सपेंसिव किया करते थे, कम से कम 600-700 रुपीज़ पाकिस्तानी ले लेते थे, इंडियन 600-700 ले लेते थे और बोलते थे बहुत मुश्किल काम है। लेकिन जब जब टेक्नोलॉजी चेंज होती गई है, हमें तब तो हमें भी नहीं था पता कि रिपेयरिंग कैसे करते हैं। ये तो मुझे आइडिया फिर आया, मैंने सोचा चलो, फिर मैंने 2006 में डिप्लोमा किया और आज आपको iPhone 10 का चार्जिंग पोर्ट चेंज करके दिखा दी है। देखा कितना इजी है दोस्तों ये iPhone 10 की चार्जिंग पोर्ट चेंज करने का। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया। मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिए।